Hello everyone. In this video, we discuss a quantifier in FOL. Okay, as per previous video, we discuss some example of FOL when our sentence is contain all, some, few, this kind of the words in our sentence carry, then we used a quantifier. Okay, so what is a quantifier? Quantifier is a language element which generate a quantification, and quantification specifies the quantity of specimen in universe of discourse. These are the symbols that permit to determine or identify the range and scope of the variable in logical expression. There are two type of the quantifier. Okay, simply we can say like that, FOL is, if our sentence is represent with all, some, few, this kind of the word, then we can definitely use a quantifier. Okay, so quantifier is used for this kind of the symbol. Okay, quantifier have a two type. Okay, first one is the universal quantifier and second one is the existential quantifier. Okay, universal quantifier is used for the all, everyone, everything, this kind of the keyword, and existential quantifier is used for the for, some, at least one, few, okay, this kind of the word. So in this video we discuss a universal quantifier and existential quantifier. Okay, so let's start with the universal quantifier. Universal quantifier is a symbol for the logical representation which specify that the statement within in range is true for everything or every instance of particular thing. Okay, if our sentence is used for the everything or every instance for the particular thing, then we use a universal quantifier. Okay, universal quantifier pronounced as for all, for each, for every x. Okay, if x is a variable, then we can say for all. Okay, if we want to pronounce this symbol, okay, this is a inverse of A. This symbol, universal quantifier symbol, is a inverse of A. Okay, aap aise likh sakte hai, this is a inverse of A. Okay, so universal quantifier is the inverse of A, and we can read like this: for all, for each, and for every. Okay, so let's discuss one example for the universal quantifier. Here I give one example for the all. If we want, if our sentence is like that, all men drink coffee. Okay, this is our sentence. Okay, all men. So here, all, here we used all word. Okay, all word for the, so here we use a universal quantifier. Universal quantifier, it means inverse A. Okay, so here x1, x2, x3, all here, let's a variable x which is a referred to cat. So all cat, okay, cat, not cat. Here x variable is used for the man. Okay, so here x can be represent in universal quantifier. Okay, तो हमने क्या किया, x कीवर्ड यूज किया है कोई एक मैन को रिप्रेजेंट करने के लिए, क्योंकि मैन तो काफी सारे हो सकते हैं ना. हियर मैन, एम ए एन यूज किया है, और आगे ऑल यूज किया है. ठीक है, तो हम मैन के लिए कोई x वेरिएबल यूज कर लेते हैं. x वेरिएबल यूज करते ही हमारे पास, अगर हम x मैन, मैन के बारे में बात करते हैं, सारे मैन के बारे में, देन वी कैन से लाइक x1 ड्रिंक कॉफी, x2 ड्रिंक कॉफी, x3 ड्रिंक मिल्क, and they drink milk or coffee. Okay, any kind of thing. So here we can say, here we used a one symbol for the man is a x. Okay, so here all men. Okay, so first of all we used inverse of A for all x. Okay, hum ye bhi lag sakta hai for all men, but humne kya kiya hai, man yahan par nahi variable use kiya hai, humne yahan use kiya hai for x, for all x. Okay, और मैन को हमने, एक्स को हमने एज अ मैन प्रेडिकेट कर दिया है, इसलिए हमारा मैन का प्रेडिकेट है, उसका वेरिएबल है एक्स, फॉर ऑल मैन. ओके, अब हमें क्या करना है, ड्रिंक और कॉफी, उसमें से ड्रिंक हमारा क्या है, प्रेडिकेट है,
इसलिए हमने क्या किया है, वो क्या कर रहा है, वो ड्रिंक कर रहा है, तो ये हमारा प्रेडिकेट। ओके, ड्रिंक कॉफी, बट कौन कर रहा है, मैन कर रहा है, मैन क्या है, एक्स है, इसलिए यहाँ पर फॉर ऑल एक्स मैन ऑफ एक्स इम्प्लाइज ड्रिंक एक्स कॉमा कॉफी। ओके, एक्स है वो ड्रिंक कर रहा है कॉफी, एक्स क्या है मैन है, वो यहाँ से हम ले आएंगे। ठीक है, सो इफ वी रीड दिस सेंटेंस देयरफॉर इट्स लाइक दैट देयर आर ऑल एक्स, देयर आर ऑल एक्स, दिस इज अ प्रोनाउंसिएशन फॉर दिस। ओके, देयर आर अ फॉर देयर आर ऑल एक्स वेयर, ओके, दिस एंड दिस इम्प्लाइज यूज फॉर द वेयर। ओके, वेयर एक्स इज अ मैन, एक्स इज अ मैन वू ड्रिंक कॉफी। ओके, सो दिस इज अ कन्वर्जन फॉर द ऑल मैन ड्रिंक कॉफी। ओके, सो दिस इज अ यूनिवर्सल क्वान्टिफायर। अनदर इज अ एग्जिस्टेंशियल क्वान्टिफायर। ओके, एग्जिस्टेंशियल क्वान्टिफायर आर द टाइप ऑफ द क्वान्टिफायर विच एक्सप्रेस दैट स्टेटमेंट विद इन इट्स स्कोप इज अ ट्रू फॉर एटलीस्ट वन इंस्टेंट ऑफ सम टाइम। ओके, इट इज डिनोटेड बाय द लॉजिकल ऑपरेटर ई। ओके, इनवर्स ऑफ ई, अगर हम ई ऐसे लिखते हैं, बट यहाँ पर क्या है, इनवर्स ऑफ ई और रेप्लिका ऑफ ई। ओके, दिस इज अ सिंबल फॉर द दिस क्वान्टिफायर। ओके, विच असेंबल इज अ इनवर्ट ई विच वैन इट इज अ यूज इन प्रेडिकेट वेरिएबल दैन इट इज कॉल्ड एज अ existential quantifier. Okay, if x is a variable then existential quantifier will be like that. Okay, that exist. Okay, if we want to pronounce this symbol then we can say there exist of x. Okay, there exist a for some x, for some, for at least one x. Okay, we can read like this. Okay, now we discuss one example. Here example is some boys are intelligent, some, few, okay, any, at least one boy is intelligent. Okay, if we want to convert into FOL then we can say for x, for some x, okay, for some x, such that boys क्या है, एग्स है और इंटेलिजेंट है, बट यहाँ पर हमें क्या यूज करना है, एंड ऑपरेटर यूज करना है, एंड ऑपरेटर। इट मीन्स अगर हम यूनिवर्सल क्वान्टिफायर यूज कर रहे हैं, एंड अगर हम यूनिवर्सल क्वान्टिफायर यूज कर रहे हैं फॉर ऑल थिंग, ओके, एवरी थिंग, दिस काइंड ऑफ द वर्ड, देन वी यूज इम्प्लाइज साइन। ओके, इफ वी यूज एग्जिस्टेंशियल क्वान्टिफायर इट मीन्स इफ वी यूज फॉर द फ्यू, सम, एट लीस्ट, एट वंस, ओके, तो ये वाले जो सिंबल है ना उसके लिए हमें क्या यूज करना है, एंड कंजक्शन, कंजक्शन ऑपरेटर यूज करना है, एंड ऑपरेटर यूज करना है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, फॉर सम बॉयज ऑफ एक्स आर इंटेलिजेंट। ओके, हु इज इंटेलिजेंट, दिस इज अ कन्वर्जन ऑफ दिस सेंटेंस। ओके, अब प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, बट ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है यूनिवर्सल को और एग्जिस्टेंशियल क्वान्टिफायर को रिप्रेजेंट करने के लिए। यहाँ पर आप अपने हिसाब से वेरिएबल चेंज कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर एक्स वाई जेड कोई भी आप पी क्यू आर ए बी सी कोई भी सिंबल्स है वो आप यूज कर सकते हैं, बट ये आपको खास ध्यान रखना है कि आपको एक सेंटेंस में एक, यहाँ पर आपने बॉयज के लिए एक्स यूज किया है ना, तो ये वाला एक्स आप दूसरे कोई प्रेडिकेट के लिए यूज नहीं कर सकते। ठीक है, यहाँ पर इंटेलिजेंट की बात हो रही है, किसके इंटेलिजेंस की बात हो रही है, बॉयज के इंटेलिजेंस की बात हो रही है, बट बॉयज क्या है, यहाँ पर एक्स है, इसलिए यहाँ पर हमने एक्स किया है। अगर हमारा सेंटेंस है वो मल्टीपल सिम्बॉल्स कंटेन कर रहा है तो हमें अलग अलग प्रेडिकेट और अलग अलग वेरिएबल के लिए अलग अलग सिम्बॉल्स को यूज करना होगा। ओके, प्रॉपर्टी ऑफ क्वान्टिफायर्स, अगर हमारा यूनिवर्सल क्वान्टिफायर है और हमारा सेंटेंस है वो मल्टीपल क्वान्टिफायर यूज कर रहा है, मल्टीपल सिम्बॉल्स यूज कर रहा है, तो हम अगर यूनिवर्सल क्वान्टिफायर है तो इसमें ऑल एक्स ऑल वाई को सिमिलर बोल सकते, ऑल वाई एंड ऑल एक्स। ओके, हम उसका जो कोई भी
लाइन है, उसकी जो कोई भी सीक्वेंस है उसको हम स्वैप कर सकते हैं आपस में. ओके, फॉर ऑल एक्स फॉर ऑल वाई, फॉर ऑल वाई फॉर ऑल एक्स. ओके, इफ अवर क्वांटिफायर इज एग्जिस्टेंशियल, ओके, देन वी कैन से ऑल्सो राइट लाइक दिस, फॉर सम एक्स फॉर सम वाई, फॉर सम वाई फॉर सम एक्स. बट हियर फॉर सम एक्स ऑल वाई इज नॉट सिमिलर टू सम, सॉरी, हियर दिस इज नॉट सिमिलर बिकॉज हियर हियर वी यूज्ड सम एक्स ऑल वाई. ओके, सम एक्स ऑल वाई, बट हियर वी यूज्ड वाई एज अ, ओके, हमने क्या किया यहाँ पर, हमने उसकी सिक्वेंस है वो चेंज कर दी है, तो वो हम नहीं कर सकते. ठीक है, इट इज अ नॉट सिमिलर लाइक दिस. ओके, आगे की जो वीडियो थी उसमें हमने ऑल बॉयज आर ऑल बॉयज लाइक अ क्रिकेट, वो वाला एग्जांपल लिया था. तो अगर हम वो सेंटेंस को अगर यहाँ पर हम FOL में क्वांटिफायर के साथ रिप्रेजेंट करना चाहेंगे तो हम क्या कर सकते हैं, ऑल बॉयज लाइक क्रिकेट. ऑल बॉयज इट मीन्स हमको बॉयज के लिए एक प्रेडिकेट, कोई एक वेरिएबल चूज करना होगा. यहाँ पर मैंने एक्स किया है फॉर ऑल बॉयज. ओके, ऑल है इसलिए हम इम्प्लाइज का यूज कर रहे हैं, यहाँ पर मैंने इम्प्लाइज किया है लाइक क्रिकेट. ओके, यहाँ वहाँ पर हमने क्या किया था, लाइक बॉयज लाइक क्रिकेट, यानी कि यहाँ मैं दिखा देती हूँ, हमने क्या किया था, एक ही लाइक प्रेडिकेट यूज किया था और बॉयज और क्रिकेट को दोनों को साथ में लिखा है. ओके, सेम टू सेम यहाँ पर मैंने यही लिखा है, बट क्या किया है, बॉयज को मैंने एक्स से रिप्रेजेंट किया है क्योंकि यहाँ पर हमें ऑल बॉयज वाला जो सिंबल था वो हमें यूज करना था, एक्स एज अ बॉयज. ओके, इफ वी वॉन्ट टू रिप्रेजेंट एक्स हियर, इफ वी वॉन्ट टू बॉयज, ओके, यहाँ पर हमें एक्स की बजाय हमें अगर बॉयज लिखना है तो हम क्या करेंगे, फॉर ऑल बॉयज डायरेक्ट हम क्या करेंगे, लाइक बॉयज डॉट कॉमा क्रिकेट. ओके, सो दिस इज अ कन्वर्जन फॉर द ऑल बॉयज लाइक क्रिकेट, फॉर ऑल बॉयज इम्प्लाइज लाइक एक्स कॉमा क्रिकेट. ओके, सो इफ अवर सेंटेंस लाइक दैट, सम बॉयज लाइक क्रिकेट, ओके, देन वी यूज द एग्जिस्टेंशियल क्वांटिफायर. ओके, सो फॉर सम बॉयज, ओके, फॉर सम बॉयज सच दैट लाइक क्रिकेट. ओके, वो क्या करता है, उसको एंड से रिप्रेजेंट करता है और बाद में सेम टू सेम जो हम लिखते हैं वही, बट सम के लिए यहाँ पर एक कॉमन दोनों में डिफरेंस है कि सम के लिए हमें एंड ऑपरेटर यूज करना है और एग्जिस्ट सॉरी फॉर ऑल के लिए हमें क्या यूज करना है, इम्प्लाइज यूज करना है. ओके, इन नेक्स्ट वीडियो वी डिस्कस लॉट्स ऑफ FOL एग्जाम्पल फॉर द हाउ टू कन्वर्ट फ्रॉम द सेंटेंस टू FOL. ओके, सो लेट्स इन नेक्स्ट वीडियो वी डिस्कस अबाउट दैट. ओके, थैंक यू.